जब पुलिस लाठी चलाती है उसका दर्द 5 दिन रहता है, जब जनता लाठी मारती है वोट की तो उसका दर्द कम से कम 5 साल। मुद्दा ये है कि लोकतंत्र है, आप गांधी की बात करते हैं और आप यहाँ लाठी तंत्र बनाए हुए हैं। पिछले 3 वर्ष में 87 से ज्यादा शांतिपूर्ण प्रदर्शनों पर, धरनों पर नीतीश कुमार ने लाठी चलवाया है। अनगिनत जो भी समाज का वर्ग यहाँ आया है उस पर नीतीश कुमार ने लाठी चलवाई। पूरे देश में 3 वर्ष में जितनी लाठी चार्ज बिहार में हुआ है, धरनों पर, प्रदर्शनों पर, मार्च पर, पूरे देश में कहीं नहीं हुआ है। बिहार के 5 करोड़ युवाओं का आवाज आप कैसे दबा सकते हैं? कितनी बार दबाइए?